नमो नमः। अहमस्मि डॉक्टर रामकुमार झा, अंशकालिक सहायक प्राचार्य, ज्योतिष विभाग, पूर्णिमा राम प्रताप संस्कृत महाविद्यालय, बैगनी दरभंगा। इदानीं मया बीजगणिते गुणनकरणसूत्रं विवेच्यते। स्वयोरस्वयोः संबधः स्वर्णघाते क्षयो भागहारेपि चैवं निरुक्तम्। अर्थात स्वयोः धनयोः अस्वयोः ऋणयोः वधः गुणनं स्वं धनं स्यात्। स्वर्णघाते तु क्षयः ऋणं स्यात्। अर्थात गुण्य गुण को द्वावपि धनात्मको ऋणात्मको वा तदा द्वयोरपि गुणनं धनमेव भवेत्। तत्र एकः धनात्मकः अन्यच्च ऋणात्मकः तदा तयोर्गुणनं ऋणं स्यात्। भागहारेपि गुणनवदेव निरुक्तं कथितमस्ति। अर्थात भाज्य भाजकयोः धनत्वे ऋणत्वे च यथा गुणने गुणनफलं धनमेव आयाति तथैव भागहारेपि लब्धि रुभयोः धनत्वे ऋणत्वेपि धनमेव भवति। अर्थात गुणन में दो राशियां होती है, उनमें एक को गुण्य और दूसरे को गुणक कहा जाता है। यदि उन दोनों राशियों में एक राशि धनात्मक हो और एक ऋणात्मक हो तो दोनों का गुणनफल ऋण होता है, एवं दोनों धनात्मक ही हो तो गुणनफल धनात्मक होता है, तथा दोनों ऋणात्मक हो तो भी गुणनफल धनात्मक ही होगा। भाज्य और भाजक धन या ऋण होवे तो लब्धि, यहां पर भाज्य और भाजक यदि दोनों ही धन अथवा दोनों ही ऋण होवे तो लब्धि धनाती है। यदि उसमें एक धन हो और दूसरा ऋण होवे तब जो है लब्धि ऋण आती है। यहां पर भास्कराचार्य ने बहुत सुंदर ही उदाहरण प्रस्तुत किए हैं, जो इस प्रकार है। धनं धनेनर्णमृणेन निघ्नं द्वयं त्रयेण स्वमृणेन किम स्यात्। अर्थात धन रूप 2 को धन रूप 3 से गुना करने से गुणनफल क्या होगा। इसी प्रकार दूसरा उदाहरण यहां पर इस प्रकार है। ऋण रूप 2 और ऋण रूप 3 को गुना करने पर क्या होगा। यहां पर तृतीय उदाहरण इस प्रकार है। धन रूप 2 और ऋण रूप 3 को गुना करने से क्या होगा। चौथा उदाहरण ऋण रूप 2 और धन रूप 3 को गुना करने से
यहां पर गुणनफल क्या होगा? यहां पर धनात्मक 2 और धनात्मक 3 को गुना करने पर धनात्मक 6 प्राप्त होता है। फिर ऋणात्मक 2 और ऋणात्मक 3 को गुना करने पर भी धनात्मक 6 ही आता है, क्योंकि ऋण ऋण का गुणनफल धन हो जाता है। जो उपर्युक्त सूत्र में वर्णित है, धन रूप 2 और ऋण रूप 3 को गुना करने पर गुणनफल ऋण 6 प्राप्त होता है। और चौथे उदाहरण में भी ऋण रूप 2 को धन रूप 3 से गुना करने पर ऋण रूप 6 ही प्राप्त होगा, क्योंकि यहां पर एक धन है और दूसरा ऋण है, तो धन और ऋण का परस्पर गुना करने पर फल ऋण ही आता है, जो उपर्युक्त सूत्र में वर्णित है। इत्यलमिति सम